मैं प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का तय दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं कि ऑपरेशन संधूर और पाकिस्तान के साथ तनाव के बावजूद सरकार ने श्री ननकाणा साहब की यात्रा सतत जारी रखी और सिखों की भावनाओं का सम्मान किया लेकिन इसके उल्ट पाकिस्तान अपनी नापाक हरकतों से बाज नहीं आया प्रकाश पर्व के दौरान पाकिस्तान ने जत्थे में गए हिंदू श्रद्धालुओं को यात्रा से रोक दिया उन श्रद्धालुओं ने तय प्रक्रिया के तहत समय पर आवेदन किया था फिर भी पाकिस्तान ने उन्हें प्रवेश नहीं दिया यह न सिर्फ भारत पाकिस्तान समझौते का उल्लंघन है बल्कि करोड़ों श्रद्धालुओं की आस्था को ठेस पहुंचाने वाली बात भी है श्री गुरु नानक देव जी सिर्फ सिखों के ही नहीं बल्कि हिंदुओं के लिए भी अत्यंत पूजनीय गुरु हैं श्री ननकाना साहब की यात्रा हमारे लिए सांस्कृत धार्मिक और अध्यात्मिक रूप से बेहद महत्वपूर्ण है पाकिस्तान द्वारा इस तरह बार बार आखिरी समय पर रोक लगाना और प्रक्रिया में बाधा डालना दर्शाता है कि वे ना तो श्रद्धालुओं की भावनाओं का सम्मान करता है और ना ही अपने वादों का पालन पहले भी भारतीय श्रद्धालुओं के साथ ऐसे मामले सामने आ चुके हैं जिससे साफ है कि यह कोई एक दो बार की गलती नहीं बल्कि लगातार चलती आ रही समस्या है इसलिए मैं आग्रह करता हूं कि सरकार इस मुद्दे को पाकिस्तान के साथ मजबूती से उठाए और यह सुनिश्चित करे कि ऐसी घटनाएं दोबारा ना हो, ताकि किसी भी श्रद्धालु को विषय में ऐसी निराशा का सामना ना करना पड़े बहुत बहुत धन्यवाद सर मैं प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का तह दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं कि ऑपरेशन संधूर और पाकिस्तान के साथ तनाव के बावजूद सरकार ने श्री ननकाणा साहब की यात्रा सतत जारी रखी और सिखों की भावनाओं का सम्मान किया लेकिन इसके उल्ट पाकिस्तान अपनी नापाक हरकतों से बाज नहीं आया प्रकाश पर्व के दौरान पाकिस्तान ने जत्थे में गए हिंदू श्रद्धालुओं को यात्रा से रोक दिया उन श्रद्धालुओं ने तय प्रक्रिया के तहत समय पर आवेदन किया था फिर भी पाकिस्तान ने उन्हें प्रवेश नहीं दिया यह न सिर्फ भारत पाकिस्तान समझौते का उल्लंघन है बल्कि करोड़ों श्रद्धालुओं की आस्था को ठेस पहुंचाने वाली बात भी है श्री गुरु नानक देव जी सिर्फ सिखों के ही नहीं बल्कि हिंदुओं के लिए भी अत्यंत पूजनीय गुरु है श्री ननका साहब की यात्रा हमारे लिए सांस्कृत धार्मिक और अध्यात्मिक रूप से बेहद महत्वपूर्ण है पाकिस्तान द्वारा इस तरह बार बार आखिरी समय पर रोक लगाना और प्रक्रिया में बाधा डालना दर्शाता है कि वे न तो श्रद्धालुओं की भावनाओं का सम्मान करता है और न ही अपने वादों का पालन पहले भी भारतीय श्रद्धालुओं के साथ ऐसे मामले सामने आ चुके हैं जिससे साफ है कि यह कोई एक दो बार की गलती नहीं बल्कि लगातार चलती आ रही समस्या है इसलिए मैं आग्रह करता हूं कि सरकार इस मुद्दे को पाकिस्तान के साथ मजबूती से उठाए और यह सुनिश्चित करे कि ऐसी घुटनाएं दोबारा ना हो, ताकि किसी भी श्रद्धालु को विषय में ऐसी निराशा का सामना ना करना पड़े बहुत बहुत धन्यवाद सर मैं प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का तह दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं कि ऑपरेशन संधूर और पाकिस्तान के साथ तनाव के बावजूद सरकार ने श्री ननकाणा साहब की यात्रा सतत जारी रखी और सिखों की भावनाओं का सम्मान किया लेकिन इसके उल्ट पाकिस्तान अपनी नापाक हरकतों से बाज नहीं आया प्रकाश पर्व के दौरान पाकिस्तान ने जत्थे में गए हिंदू श्रद्धालुओं को यात्रा से रोक दिया उन श्रद्धालुओं ने तय प्रक्रिया के तहत समय पर आवेदन किया था फिर भी पाकिस्तान ने उन्हें प्रवेश नहीं दिया यह न सिर्फ भारत पाकिस्तान समझौते का उल्लंघन है बल्कि करोड़ों श्रद्धालुओं की आस्था को ठेस पहुंचाने वाली बात भी है श्री गुरु नानक देव जी सिर्फ सिखों के ही नहीं बल्कि हिंदुओं के लिए भी अत्यंत पूजनीय गुरु हैं श्री ननका साहब की यात्रा हमारे लिए सांस्कृत धार्मिक और अध्यात्मिक रूप से बेहद महत्वपूर्ण है पाकिस्तान द्वारा इस तरह बार बार आखिरी समय पर रोक लगाना और प्रक्रिया में बाधा डालना दर्शाता है कि वे ना तो श्रद्धालुओं की भावनाओं का सम्मान करता है और ना ही अपने वादों का पालन पहले भी भारतीय श्रद्धालुओं के साथ ऐसे मामले सामने आ चुके हैं जिससे साफ है कि यह कोई एक दो बार की गलती नहीं बल्कि लगातार चलती आ रही समस्या है इसलिए मैं आग्रह करता हूं कि सरकार इस मुद्दे को पाकिस्तान के साथ मजबूती से उठाए और यह सुनिश्चित करे कि ऐसी घटनाएं दोबारा ना हो, ताकि किसी भी श्रद्धालु को विषय में ऐसी निराशा का सामना ना करना पड़े बहुत बहुत धन्यवाद